टॉसेक्स डीएमआर सिरप जो कि ड्राई कफ के लिए जाना जाता है और ये 2 मेडिसिन के कॉम्पोजिशन से बना हुआ है। ये किसी भी तरह के थ्रोट इरिटेशन में, अगर आपको सूखी खांसी हो रही है, एलर्जी है, स्नीजिंग यानी छींक आ रही हो, रनिंग नोज, नाक काफ़ी ज़्यादा बह रही हो, तो ऐसी कंडीशन में भी टॉसेक्स सिरप को दिया जाता है। साथ ही में अगर बात की जाए इसके कॉम्पोजिशन की, तो यहाँ है क्लोरफेनेरामाइन मैलेट जो कि एक एंटी एलर्जिक है। ये क्या है? एक एंटी एलर्जिक है और साथ ही में ये कफ को भी रिड्यूस करता है। एक केमिकल मैसेंजर होता है जिसको हम हिस्टामिन कहते हैं, उसे ये जाकर के ब्लॉक करता है। इसके ब्लॉक करने की वजह से ही हमारी कफ जो है वो सप्रेस हो जाती है। और दूसरा है डेक्स्ट्रोमिथॉर्फैन हाइड्रोब्रोमाइड। डेक्स्ट्रोमिथॉर्फैन हाइड्रोब्रोमाइड ये कफ सप्रेसेंट है। ठीक है, तो अगर आपकी कफ बहुत ज़्यादा परसिस्टेंट है, काफ़ी लंबे टाइम से है, तो ये कफ सिरप अबॉट कंपनी की है, बेहतरीन सिरप है, बहुत अच्छी सिरप है। आप ले सकते हैं विदाउट डॉक्टर की कंसल्टेंसी से, आपको नहीं लेना है। अगर प्रिस्क्राइब हो तभी आप इस मेडिसिन को लेंगे। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा।